Mansi, ready, or you need another minute or something? Thank you. Yeah? Okay. Namaskar. Sakai Samuhacha Vatine, aplya sarvanchan swagat, aajcha webinar sathi. Ani Ganesh Utsavacha aplya sarvanna khup khup shubhechha. On behalf of Sakar Media Group, I would like to welcome you all for today's webinar and wishing each and every one of you health, prosperity, joy, happiness on the occasion of Ganesh festival. And I hope that our beloved God Bappa takes us away from ignorance, from darkness, towards compassion, towards more joy, towards gratitude, and the spirit of community that has brought all of us together here. Just a brief introduction about our platform. We started this mental health platform exactly a little more than a year ago, and it's been a fabulous, it's been a journey since then. Through this platform, we offer many counseling services. We have webinars, we have workshops, we have a 24/7 helpline, and it's just the entire community is growing every single day. All of our work, all of our services, all our helpline is completely free for every single person. And I hope that all of you can be a part of this community and can spread the word to your friends and your family. The intention of this website was to create an awareness about mental health, to be able to better support our audiences, to be able to invite some of the best speakers, holistic healers, practitioners from various fields to come and talk to you and give you various tools that you can use to work on yourself, you know, in your personal relationships, in your work with your family and your friends as well. So do spread this word to everyone to be a part of this community. A very special guest today is, there's no need to guess, there she is in front of all of us, is Mansi Gulati. And she's been doing some phenomenal work in the field of yoga for the last many years. And it's been, has been very, very gracious to give her time here to talk to all of us, to share her experiences, her knowledge, and the concept of face yoga that she has come up with. And I can't wait to get her started. So very quickly, I will just briefly introduce her, get to know her background and what she's been doing so far. Mansi Gulati has been Mrs. India Asia International 2015 and an international yoga exponent, and has been working in the field of yoga for over 15 years and has developed a concept of face yoga, a natural exercise for the upper shoulders in addition to various other yoga exercises. She's been conducting lectures, workshops, and camps at various locations in the country, and is working in close coordination with the Ministry of Ayush, Center of Cultural Resources and Training, Archaeological Survey of India, the government of Telangana and Andhra Pradesh. She has conducted workshops for Telangana State Police Academy, military establishments at Hyderabad, as also as the Eastern Naval Command at Vishakhapatnam. She's been giving yoga training in all Indian prisons, universities, schools, and has conducted several sessions for inmates at Tihar Jail, Yeroda Jail at Pune, and at Hyderabad. She's also the author of 18 books, and her 19th book is just on its way. So this is a lady with many, many accomplishments, and it's wonderful to have you, Mansi. Thank you so much for coming here, giving your time and sharing your expertise with all of us today. Before we begin this session, just a little bit understanding from you as to, you know, what your personal journey has been like and what is this concept of face yoga? Like, you know, we all know exercises are really good. Exercises help to clear all the bad toxins from your body. And yes, मैं योगा बहुत पहले से कर रही हूँ. आई हैव स्टार्टेड योगा जब मैं खुद बहुत छोटी सी थी. माय नाना जी वाज माय फर्स्ट इंस्पिरेशन. सो उन्होंने मुझे पहले लगता था योगा सिर्फ एक्सरसाइजेज हैं. ओके, जैसे बच्चे पीटी करते हैं, मैं वैसे एक्सरसाइजेस करती थी. बट मैंने खुद महसूस किया, यू नो, लाइक इट्स माय जर्नी. जब मैं योगा कर रही थी, योगा हमें एक अच्छी डिसिप्लिन लाइफ देता है, पंक्चुअलिटी, यू नो, एवरीथिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो जब मैं कर रही थी तब मेरे लिए सिर्फ एक्सरसाइजेस थी, बट आफ्टर सम टाइम, आफ्टर लाइक मेरा एज जब 9 और 10 का हुआ, देन आई रियलाइज इट इज बियॉन्ड दैट.
it is excellent for our mind, for our body, for everything. Yoga is not just performing asanas. Yoga is not just jumping mantras. It's all about concentration. When you do anything with 100% concentration, that is yoga. So I realized, bahut early maine realized kiya ki yoga is like life-changing experience for me. It is like everything for me. And I know logo ko bhi pata hai ki yoga ke kitne benefits hain. Wo log मतलब थोड़े टाइम के बाद करते हैं, दैट्स ओके, बट सबको पता है कि योगा एक सबसे बेस्ट चीज है जो हम कर सकते हैं फॉर द मेंटल हेल्थ टू एंड फेस योगा. मैं स्टार्टिंग से ही बहुत क्यूरियस थी, मुझे ऐसा लगता था सब मुझे ब्यूटीफुल ही रहना है, मुझे कभी भी मतलब लाइक मुझे कभी वो नहीं होना, मतलब मुझे हमेशा ब्यूटीफुल रहना है. बट येस लाइक आई डोंट नीड टू अप्लाई, आई डोंट नीड टू गो एनीथिंग विच इज नॉट लाइक मुझे कॉस्मेटिक्स यूज नहीं करना, आई नेवर अप्लाई एनी कॉस्मेटिक, मुझे कभी सर्जरीज नहीं करनी बिकॉज समटाइम आई हर्ड इट टर्न बैड ऑल्सो. यस मैंने ब्यूटी उस पर ही सोचा था, बट इट इज जब मैंने एक्सरसाइजेस स्टार्ट करी, एक्सरसाइजेस आर अमेजिंग, वेरी वेरी इम्पैक्टफुल. इट इज आई फाउंड अ ब्यूटिफुल रिजल्ट विद फेस योगा. इट्स गुड फॉर माई मेंटल हेल्थ, फॉर माई फिजिकल हेल्थ, फॉर इनहेंसिंग ब्यूटी, बट इट इज येस बियॉन्ड दैट. एंड आई जब से मैंने फेस योगा एक्सरसाइजेस स्टार्ट किए हैं एंड I don't need to think कि मुझे ये cosmetic use करना है, ये चीज करानी है. It is something which is really good. There are 86 exercises for your face and very, very good for our skin. Excellent. Good for perfecting, toning, good for increasing blood circulation, boosting collagen and amazing result. I can only request everyone कि please आप लोग सबसे पहले 5-6 exercises करें. Try to spare 10-15 minutes every day. In 10 days, जैसे मेरी life पूरी तरह change हो गई है with face yoga. मैंने सिर्फ beauty उस पे सोचा था. My life is very, very change. आप लोगों को भी 10 days में आप लोगों को खुद एहसास होगा कि आपकी life पूरी तरह change हो गई है with facial exercises. क्योंकि ये exercises face की तो जरूर है, लेकिन साथ में आपके mind को भी पूरी तरह काम रखती है, control रखती है, आपकी body को भी पूरी तरह discipline रखती है. So, यही रिक्वेस्ट है, आप लोग भी मेरी तरह ब्यूटी के उस पे ही सोचो, स्टार्ट करो फेस योगा की जर्नी एंड यू आर गोइंग टू सी गुड रिजल्ट, यू नो यू आर गोइंग टू सी वेरी गुड रिजल्ट. डेफिनेटली. जो जैसे हम फेस योगा के बारे में बात करते हैं उसमें हमारा पूरा जो है यू नो आर नेक मसल्स, आर शोल्डर्स, आपने कहा कि वर्क्स थ्रू, ये सब चीजों पे काम करता है. बिकॉज आजकल इफ यू आर ऑन अ डेस्क जॉब, हम ज्यादा से ज्यादा अपने लैपटॉप पे रहते हैं, मोबाइल पे रहते हैं. So, जब हम हमारे फेस को भी मूवमेंट करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे जो नेक और शोल्डर्स हैं आप उनकी भी मूवमेंट सब होती है. सो इट्स ऑल्सो रिलैक्सिंग, स्ट्रेचिंग, स्ट्रेंथनिंग दीज मसल्स ऑल्सो, राइट? लिम्फैटिक ड्रेनेज जो आज बहुत इंपॉर्टेंट है कि लिम्फैटिक ड्रेनेज भी उससे कनेक्टेड है. So, इन सब चीजों का भी फायदा उस फेस योगा से होता है. थायराइड का प्रॉब्लम हो, साइनस का प्रॉब्लम हो, माइग्रेन का प्रॉब्लम हो, बीपी का प्रॉब्लम हो, जस्ट आप ये कुछ 5-4 एक्सरसाइजेस करें, इट इज अमेजिंग आप लोगों के लिए. बिकॉज मेरे पास इतने लोग आते हैं जिनको थायराइड का इशू रहता है, माइग्रेन का इशू रहता है एंड दे आर डूइंग दिस एक्सरसाइजेस. एंड प्लीज मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी, आप लोगों को डेफिनेटली इसका रिजल्ट मिलेगा, बट मेक श्योर यू आर वेरी कंसिस्टेंट. ट्राई टू डू एवरी डे एंड लिटिल बिट यू नो लाइक हम थोड़ा सा फूड भी फॉलो कर ले, फूड डिसिप्लिन भी फॉलो कर ले. हम लोगों का बॉडी होता है सन एंड मून का कॉम्बिनेशन. आफ्टर 5 इफ यू कैन अवॉइड ऑयली फूड, जंक फूड, बिफोर 5 इट इज ओके. बिकॉज सब कुछ चीजों के लिए रोकना भी अच्छी बात नहीं होती है. सो बिफोर 5 इट इज ओके, जस्ट डू अवॉइड आफ्टर 5 एंड ड्रिंक लॉट ऑफ वॉटर. 72% बॉडी इज वॉटर ओनली, सो मेक श्योर यू आर ड्रिंकिंग लॉट ऑफ वॉटर. एंड लिम्फेटिक की बात करते हैं. लिम्फेटिक इज एक्सीलेंट फॉर क्लियरिंग एक्स्ट्रा फ्लूइड्स फ्रॉम योर बॉडी, फ्रॉम योर फेस. हम देखते हैं हमारा स्किन, यू नो हम जब सुबह उठते हैं हमारा चेहरा सूजा हुआ होता है, पफिनेस, लॉट ऑफ पफिनेस. यू कैन इजीली कंट्रोल इट विद सम लिम्फ नोड, आप उसको प्रेस करके उसको कंट्रोल कर सकते हैं. एंड देयर आर ब्यूटीफुल एक्सरसाइजेस इन फेस योगा व्हिच आर अमेजिंग, वेरी वेरी इंपैक्टफुल. सो उसको भी कर सकते हैं एंड सी द ब्यूटीफुल रिजल्ट. ये जब हम फेस योगा की शुरुआत करेंगे सिखाने के लिए तो ये सारे योगा या फिर दूसरे एक्सरसाइज के शुरू में या आखिर में करना चाहिए या फिर इसका किसी से कोई कनेक्शन नहीं है? Exercises, you're talking about exercises or yeah, face yoga जो हम जब हम करेंगे हमारे exercise routine का ही part हो सकता है. बिल्कुल किसी भी yes अभी हम बातें करते करते भी
कर सकते हैं, किसी भी टाइम आप इन एक्सरसाइजेस को कर सकते हैं, सूर्य नमस्कार करते वक्त, बिकॉज फेस योगा इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ एक्सरसाइज, ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस. ब्रीथिंग एक्सरसाइज आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट. इट ऑल्सो हेल्प टू क्लियर 80% टॉक्सिन फ्रॉम योर बॉडी. एक्यूप्रेशर आर फॉर लिम्फ नोड्स आर रियली गुड. तो थ्री एंड फोर्थ मंत्र साउंड मेक अस मोर पॉजिटिव टूवर्ड्स लाइफ. एंड मसाज, मसाज टेक्निक इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप लोग इतने पैसे खर्चते हैं, फेशियल्स कराते हैं, एकदम वो टाइम पे तो ग्लो आ जाता है. अगर आपको रेगुलर, यू नो, लाइक इफ यू डोंट नीड टू स्पेंड मनी फॉर फेशियल, और आप फेस योगा मसाज करें, दिस आर अमेजिंग, वेरी गुड. आप इसको एवरी डे कर सकते हैं, 3-4 मिनट, बस और कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको. Wonderful. Let's get started, Mans. So let's start. Okay. So let's start with face yoga exercises. जैसे मैंने आपको बताया, face yoga combination है sound का, means mantra का. तो we are going to start. I'm going to start a session with sound. Sound. These are amazing. Very good for pimple also. मैं आप लोगों के वो भी देख रही हूँ. So very good for pimple. Let's start. Join your hand. Close your eyes. Relax yourself. Inhale deeply, exhale. Whenever you inhale, expand your chest. Exhale, contract your stomach. Let's evoke the energy with help of one Omkar chant. Combine Om, A, U, Ma properly. Three word, inhale. Inhale. We are not using our tongue in A, U, Ma sound. A, U, 80%, rest 20% Ma. Combine this properly. These are really good. And very good. It calms our mind, stimulate your nervous system. Excellent. It allow your brain will function more with the simple Om chant. Excellent for the sleep also. Very good for meditating. So please start. Always meditate your body. Or Om chant सबसे अच्छा होता है. इन तीनों को अच्छे से combine करना, आ उमा को, and see the amazing result. Okay. Now the second thing with the face yoga is. With the face yoga is breathing exercises, pranayama. Pranayama, control your breath with simple exercises. So it's really good. This ko aaj hum jo karenge, usko hum bolte hain kapal dhoti kriya. Kapal means aapka pyara sa beautiful sa mukh. Dhoti means purification. Face purification kriya, kapal dhoti kriya. Aap apne fingertips ko press karenge. And you're going to fill your mouth with air. Okay, I'm going to speak in Hindi. Inhale. Relax, release. अपनी सांसों को 10 सेकंड के लिए होल्ड करें. This is बहुत ही अच्छा क्रिया होता है. ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करता है. इट अलाउ मोर ऑक्सीजन टू गेट इन. वेरी गुड फॉर योर इम्यूनिटी टू. कोई भी आसन, कोई भी क्रिया, ये क्रिया बहुत अच्छी होती है पिंपल के लिए, हेयर फॉल के लिए अच्छी होती है, आपकी फेस ब्यूटी को एनहांस करती है. सो दिस इज रियली गुड. वेरी गुड फॉर योर थायराइड टू. कोई भी क्रिया, कोई भी आसन 3 बार जरूर करें, तभी आपको उसका बेस्ट रिजल्ट मिलेगा. एक बार और करेंगे. Inhale, just press it, tip of your finger, inhale. Relax, release. मैं आप लोगों की इम्यूनिटी भी टेस्ट कर रही हूँ. 10 सेकेंड के लिए अपनी सांसों को जरूर रोकें. ये बहुत अच्छा होता है ब्लड सर्कुलेशन के लिए, ऑक्सीजन के लिए. 3 बार बोल रही हूं, तो एक बार और कर लेते हैं इस क्रिया को. लेट्स डू.
ड्यू टू सम टेक्निकल इश्यू मानसी इज जस्ट जॉइनिंग बैक. तिच्याकडे थोडासा इंटरनेटचा इश्यू होता तर ती परत येते. एकच सेकंड. एवरीवन प्लीज हॅव थोडासा पेशन्स. मानसी परत येतात आहे. आपला सेशन परत कंटिन्यू करा. Start with you. I'm so sorry. I think there is a network issue. Yeah, not a problem. So we just finished this three times. Yes. Yeah. I think just let's start again. Yeah, please. Okay, let's start. I think because of heavy rain, so please no worries. Let's do kapal dhoti kriya. Bahut hi achhi kriya hoti hai, isko zarur kariye. Pranayama bahut zaruri hota hai. So kapal bhati karte hain, alom vilom karte hain, sath mein apni khoobsurti ko aur badhaiye. Is kriya ko zarur kare. This is amazing. Now let's start exercises karte hain. Sabse pehle main aapko bataungi for the bloated face. चेहरा हमारा सूजा हुआ होता है, इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं. इसके दो रीजन होते हैं, मैं आपको बता देती हूँ. वी ईट लॉट ऑफ सैचुरेटेड फैट दैट कंटेन सोडियम एंड सोडियम अटेन वाटर फ्रॉम योर बॉडी. सो प्लीज मेक श्योर यू आर ड्रिंकिंग लॉट ऑफ वाटर. योगा में हम सिंपल चीज बोलते हैं एवरी हाफ एन आवर हाफ ग्लास ऑफ वाटर एंड आफ्टर 5 डू अवॉइड ईटिंग ऑयली फूड जंक फूड. सो हर आधे घंटे के बाद आधा गिलास पानी जरूर पीजिए. और ये एक्सरसाइज बहुत अच्छी आसन होता है जो आपके ब्लोटेड फेस को कंट्रोल करता है, साथ में आपके मसल को स्ट्रेंथन करता है, रिंकल से आपको दूर रखता है. मेक अ बलून एंड होल्ड. Relax. We can feel the stretch. This is amazing exercise. This is excellent exercise for strengthening your facial muscle. So no need for Botox, no need for surgery. This is something which is natural, which will lift your facial fat up. Let's do this asana again. Make a balloon and hold your breath. Eyes more wide. Relax, release, and please make sure you're releasing every pose very slowly. This is excellent asana for your chiseled jawline too. One more time, we are going to do this asana. Make a balloon and hold. Eyes more wide. Please don't hold your breath in this asana. And release. Face yoga is excellent for strengthening and relaxing your facial muscle too. So afterwards, no cosmetic, nothing. Okay. Now for the double chin, this is amazing pose. This we called pout pose.
really good pose, pout pose. So click picture karenge with pout pose. This is really good pose. Make a pout and hold. Okay, close and little up. And release. This is really good asana. If anyone wants slimmer face, agar aapko slimmer face chahiye, slimmer face ka matlab ye hai ki jo fat hai wo upar, not in this area. Ye aapke pure face ko ek acha sa defined shape dega. Pout pose. Do this pose. Uske baad fir pictures khichwate rahiye aap log. Let's do this again. Make a pout and hold. More up. This will activate your maxillary muscle. Try to push it more up. And release. Exercises can do miracles. So please do this exercise. This is a natural exercise for lifting your facial fat up. एक बार और करिए. दिस इज वेरी गुड फॉर एक्टिवेटिंग योर सेबेशियस ग्लैंड टू. एक्सीलेंट फॉर पिंपल. लेट्स डू इट वन मोर टाइम. मेक अ पाउट एंड ट्राई टू पुश इट मोर अप. Relax, release, release with smile. Always, always stay happy. This is for how much time, Mansi? When we do all of this, कितने second, कितने minute रखना चाहिए ये सारे exercises? Exercise हम start कर रहे हैं 10 seconds. Gradually you can increase it. और 10 seconds के लिए करिए minimum और 3 times. एक्सरसाइजेस को 3 times जरूर करें. अब जिनको ऑलरेडी जिनके चेहरे पे रिंकल्स है उनको मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी 10 seconds से ही स्टार्ट करिए. लेकिन आप बढ़ा दीजिए. अब 3 times करना चाहिए, आप 6 times करिए. 6 times करेंगे आप कोई भी एक्सरसाइज, आपको 10 days में ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा. सो इसको 3 times करना है. 10 seconds मिनिमम टाइम रखना है. ग्रेजुअली आप उसको इंक्रीज कर सकते हैं. और ब्रेथ एकदम नॉर्मल, अपना नॉर्मल इनहेल एक्सहेल ब्रेथ को होल्ड बिल्कुल भी करना है. ब्रीथिंग के भी लाइक सिंपल हम योगा में टेक्निक होती है ब्रीथिंग. आप जैसे हम नॉर्मल भी सांस ले रहे हैं, जब आप सांस इनहेल करते हैं आप अपने चेस्ट को एक्सपेंड करते हैं, एक्सहेल करते हैं स्टमक इनसाइड. ब्रीथिंग को नॉर्मल रखिए. यस, कुछ एक्सरसाइजेस में हमें अपनी ब्रेथ को होल्ड करना पड़ता है. वो एक्ने पिंपल्स का जिनको इश्यू रहता है वो भी मैं आज एक एक्सरसाइज बताऊंगी, उसको फॉलो कर सकते हैं. कपाल धौती क्रिया जो हमने की है वो भी बहुत अच्छी होती है एक्ने पिंपल को कंट्रोल करने के लिए. अब जिन लोगों के ऑलरेडी एक्ने है मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी वो कपाल धौती क्रिया को भी 6 times करिए रोज, और 10 days में अच्छा सा रिजल्ट, अच्छी सी खूबसूरती जो आप लोग ऑलरेडी निखार को मेंटेन रखिए. ओके, अब मैं एक आई की एक्सरसाइज बताऊंगी. दिस इज अवर 3rd एक्सरसाइज फॉर द आई. आई का बहुत प्रॉब्लम रहता है आजकल, हम सब लोग स्क्रीन पे काम कर रहे हैं. दिस जो एक्सरसाइज मैं आपको बताती हूँ इसको वी आई पोज बोलते हैं. वेरी गुड फॉर स्ट्रेंथनिंग आई मसल. इट इज एक्सेलेंट फॉर स्ट्रेंथनिंग योर आई मसल. वेरी गुड. जो भी आप स्क्रीन पे काम कर रहे हो जो स्ट्रेन होता है उसको कंट्रोल करने के लिए अच्छा रहता है. एंड वेरी गुड फॉर क्रो फिट आई रिंकल्स. सो लेट्स डू दिस एक्सरसाइज. मिडल फिंगर इंडेक्स फिंगर स्ट्रेच एंड लुक अप. Release.
मोस्टली फेस योगा की एक्सरसाइजेस आप मिडिल फिंगर इंडेक्स फिंगर के साथ में करेंगे बिकॉज ये आपके ब्रेन और नर्वस सिस्टम के साथ में कनेक्टेड होती है. जब आप इस एक्सरसाइज को करेंगे यहाँ पे जब आप होल्ड कर रहे हैं स्टार्टिंग और एज ऑफ योर आईब्रो स्टार्टिंग और एज स्ट्रेच एंड लुक अप एंड प्लीज डोंट पुल डाउन योर फिंगर होल्ड इट हेयर स्ट्रेच इट दोनों साइड से स्ट्रेच करेंगे ऊपर की तरफ नीचे की तरफ और होल्ड फॉर 10 सेकेंड. And release. This is really good for strengthening your eye and very good for eyebrows. अब जिन लोगों को thick eyebrows भी चाहिए, like I never मैंने अपनी life में कभी भी eyebrows नहीं कराई हैं. So it is all natural. I really can't understand why people. And अगर आप करवाते भी हैं, please करवाइए. साथ में ये facial exercises करें. आपको इसका result बहुत जल्दी मिल जाएगा. And after आप भी मेरी तरह पार्लर सबसे यू नो संन्यास ले सकते हैं. मानसी जब हम ये एक्सरसाइज कर रहे हैं तब हम क्या ये प्रेशर पॉइंट्स को भी प्रेस कर रहे हैं? इधर हम प्रेशर पॉइंट को भी प्रेस कर रहे हैं. यहाँ पे प्रेस करेंगे आप जब इधर प्रेस करेंगे यहाँ पे आप लाइट प्रेशर डालेंगे इधर मीडियम प्रेशर डालेंगे लाइट प्रेशर और मीडियम प्रेशर. नाउ स्ट्रेच एंड लुक अप होल्ड. And release. So, इस exercise को जरूर करें. ये आपके eye muscle के लिए बहुत अच्छा रहता है. आपको हमेशा अच्छी youthful eyes रहेंगी. लोग इतना सब चीजें करते हैं. Please, मैं आप सबसे यही request करूंगी इस exercise को जरूर करें. अब मैं strain की बात कर रही थी because हम लोग सब screen पे काम कर रहे हैं. उसको किस तरह से control किया जाए? Simple सी exercise है. इसको हम कहते हैं blinking pose. इसको किस तरह से करना है? Raise your eyebrows up and blink your eyes. And release. Let's do this again. Raise your eyebrows up. Blink. And release. This is very good for relaxing. मैं सबसे request करूंगी हर एक घंटे के बाद जो लोग हर टाइम मेरी तरह कंप्यूटर के सामने रहते हैं बिकॉज आजकल हम सब लोग कंप्यूटर के सामने हैं. वी ऑल आर वर्किंग ऑन स्क्रीन. सो प्लीज हर एक घंटे के बाद इस एक्सरसाइज को जरूर करें. चश्मों से स्पेक्स से दूर रहे. आई साइट का प्रॉब्लम हो जाता है. अगर आप इस एक्सरसाइजेस का अभ्यास निरंतर करेंगे आपको आई साइट की भी तकलीफ नहीं होगी. तो इस एक्सरसाइज को स्पेशली ब्लिंकिंग पोज को हर एक घंटे के बाद रूल बना लीजिए. हर एक घंटे के बाद ब्लिंक योर आईज 10 seconds. That is all you need to do. Okay. अभी mental stress के ऊपर बात कर रहे थे. Stress से भी हम लोग अपनी एज से दुगने बड़े दिखने लग जाते हैं stress की वजह से. उसको किस तरह से control किया जाए? अपने mind को किस तरह से control किया जाए face yoga के द्वारा? तो मैं बहुत simple सी exercise बताऊंगी. इसको हम बोलते हैं squeeze pose. Excellent exercise. सबसे request करूंगी कि सब लोग मेरे साथ इस exercise को जरूर करें and see the result. Inhale, squeeze your face tightly for 10 seconds. Release. Amazing. सबको पकड़ा फिर छोड़ा. फिर तनाव क्यों? फिर स्ट्रेस क्यों? Do this exercise. This is the best anti-aging exercise too. It is amazing exercise to control stress. आप लोगों को जितना भी तनाव होता है हम लोग बैठ के बहुत चीजें सोचने लग जाते हैं. मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगी योगा हमें पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाता है. सो प्लीज पॉजिटिव भी रहिए. अभी ये एक्सरसाइज कर रहे हैं आप सोचिए आपको रिजल्ट मिलेगा. हमें जरूर रिजल्ट मिलेगा. और साथ में इस एक्सरसाइज को करने से ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है. आपके इमोशंस की वजह से भी हम लोग कभी लो होते हैं like बीपी लो होता है कभी हाई होते हैं. ये एक्सरसाइज हेल्प करता है आपके इमोशंस को भी कंट्रोल करने के लिए. एक बार और करेंगे इस एक्सरसाइज को. इनहेल होल्ड योर स्क्वीज योर फेस टाइटली फॉर 10 सेकेंड.
and release. So please, my sincere, my kind request to everyone, do the squeeze pose. Amazing pose for emotion, for emotions. It helps aapke emotions ko control karta hai, aapke anger ko control karta hai, aapke stress ko control karta hai. And always, ek cheez aur hai, हमेशा पॉजिटिव भी रही है. अभी बैठ के अगर कोई इंसान टाइम पे नहीं आता, हम लोग सोचते नहीं उसका एक्सीडेंट तो नहीं हो गया होगा, वो कुछ कहीं फंस तो नहीं गया होगा, सो मेनी थिंग. आपके माइंड, आपके इमोशंस, आपके थॉट आपकी जिंदगी को बदल सकते हैं. सो प्लीज उसको हमेशा पॉजिटिव रखिए. आई कैन अंडरस्टैंड कोरोना के टाइम पे हम लोगों ने, हम रियलिटी को भी झुटला नहीं सकते, डिनाई नहीं कर सकते, कोरोना के टाइम पे कितनी प्रॉब्लम्स, यू नो, कितनी चीजें हम लोगों ने फेस करी है. बट स्टिल सबसे रिक्वेस्ट है, पॉजिटिव रहिए. योगा मेरे लिए तो बहुत ज्यादा लाइफ मेरा चेंज हुआ है विद योगा, विद फेशियल एक्सरसाइजेस. सो आप लोग भी इन एक्सरसाइजेस को जरूर करिए. आपको एक दिन तो पता नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप इस एक्सरसाइजेस का रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे, लाइक अगर फेस योगा किसी भी समय कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एम्प्टी स्टमक ही आपको करना है. अगर आप करेंगे, आपको 10 दिन में अपनी लाइफ चेंज, बदली हुई दिखेगी. तो ये स्ट्रेस के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज थी, स्क्वीज पोज. अब लोगों को सोना, लाइक पीपल दे डोंट स्लीप ऑल्सो, एंड आई ऑनेस्टली स्पीकिंग आई बिलीव इन क्वालिटी ऑफ स्लीप. मैं चाहे 4 घंटे सो, चाहे 6 घंटे सो, क्वालिटी ऑफ स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो एक एक्सरसाइज मैं आपको बताती हूँ जो सोने ब्यूटी स्लीप, सोएंगे तो खूबसूरती भी रहेगी. तो ये एक्सरसाइज आपको ब्यूटी स्लीप, क्वालिटी ऑफ स्लीप, और जिन लोगों को अनिद्रा इंसोमिया का प्रॉब्लम रहता है, उस एक्सरसाइज को जरूर करें, उनसे आपका स्लीपिंग पैटर्न भी ठीक हो जाता है. बहुत ही सिंपल है, इसको माइंडफुलनेस पोज बोलते हैं. होल्ड सेंटर ऑफ योर फोरहेड, स्वाइप इट जेंटली, क्लोज योर आईज, रिलैक्स योर सेल्फ. नाउ विथ इंडेक्स फिंगर rotate your eyeball towards and release. सोने की बात करी तो प्लीज यहाँ पे मत सोना, प्लीज मेरा सेशन पूरा होने दीजिए. तो इस आसन को जरूर करिए, इससे आपको बहुत प्यारी सी नींद आएगी, साउंड गुड स्लीप, अच्छी नींद आएगी. ये भी नहीं मैं बोल सकती कि एक दिन में आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, लेकिन 7-8 डेज में यू आर गोइंग टू सी अ ब्यूटिफुल रिजल्ट. एक बार और करेंगे, होल्ड हेयर सेंटर ऑफ योर फोरहेड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट प्रेशर, मीडियम प्रेशर. Now swipe it gently, close your eyes, relax yourself. With index finger, rotate your eyeball. Reverse. And release. Relax yourself. एक और आसन हम करेंगे कि आपके इट हेल्प टू शार्पन योर जॉ लाइन, एक प्यारा सा चेहरा शेप रहनी चाहिए. तो मैं आपको एक और आसन बताऊंगी, इसको हम बोलते हैं लाइनस पोज. बहुत ही अच्छा आसन होता है, वेरी गुड फॉर आपके थायराइड को भी ये कंट्रोल करता है. लुक अप, जस्ट लुक अप, स्ट्रेच योर नेक, लुक अप, टिल्ट योर हेड बैक प्रॉपरली. नाउ पुल योर टंग आउट फॉर 10 सेकेंड. Relax, release, and relax. This is very good for increasing blood circulation, boosting collagen. अब जो लोग जिनका plumpy face होता है, वो face cutting के लिए foundation, मुझे तो इतना पता भी नहीं है like makeup के बारे में, but इस आसन को जरूर करें, आपको बहुत अच्छा इसका result मिलेगा. अब मैं एक short recap कराऊंगी सारे आसन का, ताकि आप लोग इसको अच्छे से practice कर लीजिए. सबसे पहले हमने किया था बलून पोज फॉर द पफिनेस, फॉर द ब्लोटेड फेस. कोई भी आसन 3 बार जरूर करें. अभी हम रिकैप कर रहे हैं, तो एक ही बार करेंगे. मेक अ बलून एंड होल्ड,
relax, release, we can feel the stretch. Yes, आप अभी breathing को, जब मैं आपको बोलूंगी, जब मैं आपको guide करूंगी, तभी hold करिए. Breathing exercises को भी hold करते हैं face yoga में, but specially acne और pimple का किसी को problem हो तभी करते हैं. अभी जब मैं आपको जैसा guide कर रही हूँ तो थोड़ा सा मुझे भी follow कर लीजिए. Now the second exercise is pout pose. Make a pout and hold. Don't hold your breath. Hold it for 10 seconds. Push it more up. Relax, release. Now, for your beautiful eyes, V pose. Make a V. Stretch and look up. Relax. It's a very important point. So please, usko achche se press kariye, stretch kariye. Very good for dark circle. Dark circle is because lack of sleep, lack of nutrition. Aur agar aapko dark circle hai, 15-20 din se exercises ke baad result nahi mil raha, to it means aapko kisi na kisi cheez se allergy hai. तो एलर्जी को भी कंट्रोल करने के लिए ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस को करिए. अमेजिंग एक्सरसाइजेस लाइक कपालभाति क्रिया हमने किया, उसको भी कर सकते हैं. उससे भी आपकी एलर्जी कंट्रोल होती है एंड वेरी गुड फॉर द डार्क सर्कल टू. नाउ स्क्वीज पोज टू कंट्रोल एंगर, टू कंट्रोल स्ट्रेस. इनहेल, स्क्वीज योर फेस टाइटली फॉर 10 सेकेंड. एंड रिलीज. Relax yourself. Try to put pressure, medium pressure. Hold for 10 seconds. Swipe it gently. Close your eyes. Relax yourself. Now with index finger, rotate your eyeball. Release, relax. Blinking pose. Raise your eyebrows up. Blink your eyes. 10 count. Release. No more distraction. Always try to stay dedicated and focused. Okay. Now we'll do Linus pose. Look up and pull your tongue out. Stretch it properly. Hold there for 10 seconds. And release, relax. Lock your chin down, just relax yourself. Come on. Okay. Now मैं आप लोगों को एक एंटी एजिंग एक्सरसाइज, ऑल आर एंटी एजिंग एक्सरसाइजेस, एक एंटी एजिंग एक्सरसाइज बताऊंगी जो बहुत अच्छी एक्सरसाइज होती है. वो आपके लाफिंग लाइंस को भी कंट्रोल करती है. सो इट्स वेरी नाइस. जिन लोगों को ऑलरेडी है, प्लीज इसको 6 बार करिए एंड मुझे भी बताइए 10 दिन में के बाद आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिल रहा है. इसको हम बोलते हैं एयर पफ पोज. शिफ्टिंग एयर राइट टू लेफ्ट.
Relax, release. This is excellent asana for the laughing line. इस एक्सरसाइज को करें और आज जो मैंने जितनी भी एक्सरसाइजेस कराई है मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी इन एक्सरसाइजेस को करिए अपने व्यूज अपने कमेंट्स 10 डेज में जरूर शेयर करें. आई नो आप लोगों को इसको इसका बेस्ट रिजल्ट मिलेगा क्योंकि एक्सरसाइजेस से बेटर कुछ नहीं है. फेस योगा एक्सरसाइजेस आपके ऑलरेडी आप लोग बहुत खूबसूरत हैं लेकिन आपके थॉट प्रोसेस को आपकी ब्यूटी को पूरा पूरा मतलब आपको निखार मिलेगा. इसको जरूर करिए एंड प्लीज जरूर शेयर करें 10 डेज के बाद आपको क्या रिजल्ट मिल रहे हैं. साथ में आप सबसे एक रिक्वेस्ट है डाइट को भी इम्पोर्टेंस दी. डाइट आल्सो प्ले वेरी इम्पोर्टेंट रोल इज वेरी इम्पोर्टेंट. ओके अब जिन लोगों को डायबिटीज का प्रॉब्लम है थायराइड का प्रॉब्लम है बीपी का प्रॉब्लम है स्ट्रेस का इशू है आप लोगों से और पिगमेंटेशन का मैं चेहरे से ही देख के पहचानती हूँ आप लोग कितने हेल्दी हैं. तो अपने चेहरे को हमेशा ग्लोइंग रखें विद फेस योगा. और साथ में एक बहुत अच्छी ग्लोइंग टिप भी है सबके लिए बेलीफ वाटर तेज पत्ता होता है उसको भिगो के एक पत्ते को भिगो के एक ग्लास पानी में रोज सुबह एम्प्टी स्टमक पीजिए 14 डेज के लिए. इट इज एक्सेलेंट टू कंट्रोल पिगमेंटेशन और जितने भी जो लोग बीमार हैं सारी प्रॉब्लम आपके स्टमक से ही शुरू होती है ईटिंग. तो खाने का तो विशेष ध्यान रखिए साथ में आप इस क्रिया सॉरी इस तेज पत्ते की प्रक्रिया को जरूर करें 14 दिन के लिए. आपका बॉडी पूरी तरह डिटॉक्सिफाई हो जाएगा. डिटॉक्सिफिकेशन के लिए हम लोग कितनी चीजें करते हैं. आज हमारा बॉडी 70% अल्कलाइन है 30% एसिडिक है लेकिन ये जो हेल्दी हमारा जो लाइफस्टाइल चल रहा है वो 70% एसिडिक हो गया 30% अल्कलाइन हो गया. उसको अल्कलाइन करने के लिए सही दिशा में लाने के लिए आप प्लीज तेज पत्ते के पानी को जरूर पीजिए 14 डेज के लिए. आपको बहुत अच्छा आपका बॉडी पूरी तरह लाइट आपका बॉडी पूरी तरह क्लियर हो जाएगा डिटॉक्सिफाई हो जाएगा. तेज पत्ता रात को एक ग्लास में एक पत्ते को भिगोना चाहे आपको ग्रीन लीव मिले चाहे ड्राई लीव मिले दैट्स ओके. एक ही पत्ते को भिगो के वो पानी आप 14 दिन के लिए रात को भिगो के अगर वो पानी सुबह पीते हैं तो उससे बॉडी आपकी हीट जनरेट नहीं करती अच्छा रहेगा आपकी हेल्थ के लिए आपकी सेहत के लिए आपकी ब्यूटी के लिए. एक से मैं कोई चैट में देख रही हूँ कपाल धौती क्रिया के लिए पूछ रहे हैं तो मैं कपाल धौती क्रिया एक बार जरूर बताऊंगी. इस क्रिया में आप अपनी ब्रीथिंग को होल्ड कर रहे हैं 10 सेकंड के लिए. बहुत ही सिंपल है फिंगर टिप्स को जॉइन करिए ऊपर इनहेल Nice. So do this kriya. Excellent to control acne, pimple, pigmentation. Really good kriya for the wrinkle, for your hair fall. Hair fall का भी यही समस्या है. Stress होता है तो हमारे बाल hair fall होना शुरू हो जाता है. Hair should be healthy. Big small does not matter. It should be healthy. So please do follow this simple exercises and kapal dhoti kriya. And request सबसे यही है 10 दिन में अपने views comments जरूर share करें ताकि मैं दोबारा आऊं और आपको और exercises कराऊं. So really thank you, Mrunal ji. Really yes, thank you so much. I'm actually feeling my face working. इतना face को कभी move भी नहीं किया था. It was very interesting and जो आपने बोला इट रियली हेल्प्स रिलैक्स. पर आई थिंक जो आपने कहा कि ये रोज डिसिप्लिन से करना जरूरी है इंस्टेंट चेंजेस हमें नहीं दिखाई देंगे. हमको एटलीस्ट 10 से 15 दिन तक हमने अगर रोज किया 3 से 6 बार तो कुछ फिर हम हमको कुछ फर्क समझेगा. माय वन जस्ट वन क्वेश्चन टू यू. इसके जब हम कपाल धोती कर रहे हैं तो आंखें बंद हो सकती है बाकी हम ऊपर कर रहे हैं. कोशिश करें जब भी हम प्राणायाम करें इस क्रिया को करने के लिए क्रिया बहुत अच्छी होती है तभी आंखें बंद करें. बट कपाल धोती के टाइम पे आंखें खोल के रखें
अपने चेहरे को पूरी तरह स्ट्रेच कीजिए, बहुत ही अच्छी क्रिया है, इसको करेंगे तो चेहरा भी ग्लो करेगा और एक्टिव पिंपल से भी लोगों को निजात मिलेगी। एब्सोल्युटली, और आपने इतने सिंपल टिप्स और ये भी जो आपने कहा कि अपना व्हाट टू ईट, समय पर सोना, समय पर खाना, ये पूरा ये होलिस्टिक फॉलो किया तो ही हमारी हमारे रिंकल्स या हमारी, तो वैसे ही बहुत ऑलरेडी आप बहुत योगा करते हो आप तो हम घर बैठे हैं, कहीं पे रुके हैं, बैठे हैं, हम कहीं पे भी कर सकते हैं, सामने कोई टीवी देख रहा है फिर भी हम कर सकते हैं। एंड सिंपल एंड वेरी इजी एंड आई एम श्योर वेरी वेरी इफेक्टिव। आई होप सर्वांना हे सगळे व्यायाम समजले आहेत आणि आपण वी वॉन्ट यू टू कम बॅक वन्स अगेन मानसी नेक्स्ट मंथ एज वेल, अँड देन आय एम श्योर ऑल आर readers will once again tell you my audience उनको कैसे लगा, क्या उनका success था, और हम अगले set of exercises भी आपसे सीखने के लिए हो गए हैं। सबसे पहले आप लोगों को भी congratulate करना है कि कितना अच्छा initiative आप लोगों ने लिया है हेल्थ के ऊपर, मेंटल हेल्थ के ऊपर, कितना बड़ा इशू। कांग्रेचुलेशंस टू एवरीवन। और मैं आना चाहूंगी, लेकिन मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, पहले प्लीज ये एक्सरसाइजेस को फॉलो कीजिए, अपने कमेंट्स, अपने व्यूज, अपना सब कुछ शेयर करें एक्सरसाइजेस फॉलो करने के बाद, एंड डेफिनेटली मैं आऊंगी फिर और एक्सरसाइजेस आप लोगों को कराऊंगी। एब्सोल्युटली, थैंक यू सो मच मानसी फॉर शेयरिंग सच वंडरफुल इन्फॉर्मेशन। थैंक यू फॉर गिविंग योर टाइम। आणि आपल्या सर्वांना सुद्धा थँक यू सो मच सगळ्यांनी, इतकी पेशन्सनी तुम्ही सर्वांनी आय एम शुअर हे सगळे व्यायाम केले असतील जसे ते आपल्याला शिकवत होत्या। आणि परत एकदा आपण सगळे भेटूया, परत मानसीजींना आपण परत बोलवू आणि नेक्स्ट सेशन आपण परत करू पुढचे व्यायाम। सगळे प्लीज, तुम्हाला तुमच्या चेहऱ्यात फरक जाणवला आहे, आम्हाला सर्वांना इथे ऐकायला खूप खूप आवडेल की कसा फरक पडला। आपली गणेश चतुर्थी टू एव्हरी वन, Papa Moriya, Happy Ganesh Chaturthi. Really, thank you so much. Thank you. Take care. Thank you, Sarvana. Parat ekda agdi Ganpati che aple papa che parat ekda hardik shubhechha Ganesh utsavache ani lokarach apan parat ekda bhetuya aplya pudhcha session sathi ani apla feedback ha khup important asto amhala ki tumhala he sagle webinars kashe avadtat ahe ki yachatna kay farak padto ahe nakki amhala liha amchi website ahe amcha Facebook Instagram page ahe tyachyavarti he sagle webinars are going to be uploaded pan tumhi to soiskar parat ekda ha he webinar ani he sagle vyayam tumhi parat ekda baghu shakta। Once again sagaya samuhacha vatine on the behalf of Sakar Media Group, thank you all very much for being present, for coming for this workshop. I hope this was of use to you and see you once again very very soon for our next webinar on another speaker, another session, another topic. Thank you so much once again. Thank you.